الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأولياء أمته أجمعين أما بعد سزد برشان عالم پناہی نظام الدین محبوب الہی معزز و مکرم سامعین اور ناظرین اکرام فیضان چشتیہ کے زیر اہتمام عظیم المرتبت خواجگان چشت اہل بہشت کے حالات احوال تعلیمات اور ملفوظات آپ کے سامنے سلسلہ وار بیان کیے جا رہے ہیں۔ خواجگان چشت اہل بہشت کے ملفوظات میں اور آپ کی تعلیمات کے حوالے سے مشہور و معروف کتاب قوام العقائد جو حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے مرید رشید اور خلیفہ برحق نے بیان کیے اور ان ملفوظات کو حضرت خواجہ قوام الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کے پوترے خواجہ جمال نے جو ہے مرتب فرمایا۔ آج اس کا پہلا باب ہے اور اس پہلے باب میں سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کی ولادت کی کیفیات اور اسی زمانے میں جو علامتیں ظہور میں ہوئیں ان کا بیان۔ اس باب کی ابتدا ان اشعار سے ہوتی ہے، شیخ امم خود بے حقیقت نظام خضر و مسیح از دم یحیی العظام نعبدو ایاکا تراز علم فقلعا نالیکا مقام خدم چون دم الہام زدا کام او نائب وہی آمدہ الہام او۔ سب امتوں کے شیخ دنیا حقیقت کے نظام جو اپنے مردہ ہڈیوں کو زندہ کر دینے والے نفس سے خضر و مسیح کی طرح معاملہ رکھتے ہیں، جن کے جھنڈے کی نشانی ایاک نعبد ہے اور جن کے قدم کا مقام کہ اپنی نالائن کو چھوڑ کر آئیں، چونکہ ان کے دہن سے الہامی باتیں نکلتی ہیں، ان کا الہام بھی جس طرح پیغمبروں پر وحی نازل ہوتی ہے اسی طرح اولیاء اللہ پر جو ہے الہام کی کیفیتیں وارد ہوا کرتی ہیں کہ قائم مقام ہیں۔ اب اس کے بعد حضرت مصنف بیان کرتے ہیں کہ وہ نبی جیسی خصلتوں والا جس نے کمال عظمت سے، جیسے کہ فرمان ہے شیخ اپنی قوم میں ایسے ہوتا ہے جیسے نبی اپنی امت میں ہوتا ہے، یعنی امت میں سب سے بڑا مرتبہ نبی کو حاصل ہوتا ہے، اسی طرح کسی قوم میں اس کے رہبر، اس کے رہنما اور اس کے شیخ کو سب سے بڑا مرتبہ حاصل ہوتا ہے کہ مقام تک ترقی کی وہ عیسیٰ انفس جس کے مبارک انفاس شیخ اللہ کے حکم سے زندہ کر سکتا ہے اور مار سکتا ہے کہ درجے تک پہنچتے ہیں۔ دنیا کی شش جہت اور ساتوں اقلیموں میں جس کا کشف اور کرامات پوشیدہ نہ رہیں، اس کا باطن مبارک لوح محفوظ کے اسرار کو پڑھتا ہے۔ بڑے بڑے علماء اور نامور ائمہ اس کی خانقاہ ثقلین پناہ کی چوکھٹ کو چوم کر بلند مرتبے تک پہنچتے ہیں۔ یہ نظام الدین اولیاء کا مقام و مرتبہ۔ کرام اشعار اولیاء اور مشائخ کو اس کی قدم بوسی کی سعادت سے باوقار منزلت حاصل ہوتی ہے، کاش یہ سب کو برابر ملتی رہے۔ حضرت رب العالمین کی حمد و ثنا اور سید المرسلین کی نعت نیز خطب المقربین کو دعا لکھنے کے بعد مسلمانوں کے بادشاہ کو دعا دینا واجب ہے، جیسے کہ اس دور کا طریقہ تھا کہ حمد و صلاۃ اور نعت کے بعد جو ہے بادشاہ کے لیے جو ہے دعا کرتے، یا خطبات میں بادشاہ کے لیے دعا یا کلمات رہتے یا ان کا نام شامل ہوتا۔ تو انہوں نے بھی جو ہے اس کی پیروی کرتے ہوئے لکھا کہ مسلمانوں کے بادشاہ کو دعا دینا واجب ہے، کیوں؟ بادشاہ کا سدھرنا پوری قوم اور رعایا کا سدھرنا ہے۔ حق سبحانہ تعالی
सिकंदर इख्तदार सुलेमान नासार हमारे अहद के बादशाह यानि सुल्तान ज़मान खहरमान आवान हामी इस्लाम वल मुस्लिमीन अलाउद दुनिया व दीन मरासिम सल्तनत को ज़िंदा करने वाले शरायत मुमलिकत की निगहबादारी करने वाले ममालिक दुनिया के पासबान मजहर इलाही खुदा की ख़ास नायाज़ से मखसूस अबुल मुजफ़्फ़र बहमन शाह सुल्तान। अब ये उनके लिए दुआ है जो दी गई कि सुल्तान अलाउद्दीन बहमनी का वो दौरे हुकूमत था जिस दौर में इस किताब को जमा किया गया मुरतब किया गया। कहते हैं शाह के बाहद ओ खबी शुद इस्लाम आसूद ज़े राफ्त वज़े आना एहसानश अनाम अरकान शरीयत अज़ उजूदश महकुम बुनियाद जहां अदलो ज़ो याफ्त खिवाम। ऐसा बादशाह जिसके अहद में इस्लाम मजबूत हुआ जिसकी शफ़क़त और एहसान की बदौलत लोग आसूदा हुए जिसके वजूद से अरकान शरीयत मजबूत हैं और दुनिया अदल व इंसाफ़ की बुनियादें जिससे इस्तवार हुई। अल्लाह ताला उसे अदल व एहसान और मरहमत व इम्तिनान में शरीयत की डगर और मशायख़ तरीक़त की पैरवी में बहुत बरसों तक बेपाया ज़माने तक तरक्की बाकी रखे तरक्की दे आमीन या रब्बल आलमीन। अब ये बादशाह की बात दुआ की होती है। फरमाते हैं अज़फ़ुल इबाद मोहम्मद जमाल वाम नबी राय शेखुल इस्लाम दुनिया वालों के रोशन ज़मीर और अहले जहां के खातिर खतीर पर रोशन करता है कि एकम मुहर्रम 755 हिजरी को बास दोस्तों और सालिकान राहे दीन की खुश अकीदा अहबाब ने सच्चे यकीन की तलब करने वाले इस ज़ईफ़ के दादा साहब यानि शम्सुल आरिफीन हज़रत ख्वाजा क़िवामुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्लाह उनको सलामत रखे अल्लाह उनके ऊपर रहमतें नाजिल फरमाए अल्लाह उनसे राज़ी रहे की महफिल में हाजिर था मौजूद थे उस महफिल में और मुकाशफात में गुफ्तगु हो रही थी। असहाब तरीक़त और उलमाए हकीक़त के ज़मीर को मालूम रहे कि जिस किसी को सआदत और रूहानी दौलत दी गई वो रोज़े असल ही से मसऊद है बल्कि रहम मादर ही में है जैसे कि हदीस पाक के अल्फाज हैं। अक्सर सूफिया इकराम ने इसको रिवायत फरमाया है कि रसूल गिरामी विखार सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आली शान है जो सईद हुआ वो माँ के पेट से सईद हुआ, जो सआदत मंदी मिलती है माँ के पेट से सआदत मिलती है और जो बदबخت होता है वो माँ के पेट से बदबخت होता है। यानि सआदत व शकावत ये मिनजानिब अल्लाह है, अल्लाह ताला जिसे सईद बनाना चाहता है वो शिकमे मादर से माँ के पेट ही से सईद होता है और अल्लाह ताला जिसे बदबخت करना चाहे वो माँ के पेट ही से बदबخت पैदा होता है। तो फरमाते हैं कि ये इस पर गवाह है खिदमत शेखुल इस्लाम यानि हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही भी ये दौलत सआदत मादरजाद रखते थे, ये दौलत जो रखते थे वो माँ के पेट से उन्हें हासिल थी। चुनाचे मोतबर दीनदारों से सुना गया जो सिखारावी थे खिदमत शेख की वालदा नहायत ही बासलाहियत और बाइफ़त अपने वक्त की जाहिदा थी। ये महबूब इलाही की वालदा का जिक्र है बीबी ज़ुलैखा, ये नहायत ही मुत्तकी परहेजगार पाबंद सोमो सलात अपने वक्त की अपने ज़माने की राबिया असर थी और इनके मुजाहदात और रियाजतों का ये आलम था कि ये साहिब कशफ थी साहिब करामत थी और ये इनकी शान थी कि कोई भी मामला अल्लाह ताला इन्हें खबलस वक्त ख्वाब में बता देता और इनके ऊपर रोशन कर देता। ये अल्लाह ताला की कुदरत है, अल्लाह ताला जिसको चाहे अता करे। तो ये वक्त से पहले जो है कोई चीज़ होने वाली होती तो उसको देख लेती थी। जब सुल्तानुल मशायख निज़ामुद्दीन औलिया महबूब इलाही शिकमे मादर में थे, ये रिवायत इसी किताब में मिलती है और जिसको ख्वाजा क़िवामुद्दीन चिश्ती ने नकल फरमाया है, दूसरी किताबों में ये रिवायत मफ़ूद है, मुस्तनद किताब ये रिवायत इसके हवाले से फरमाते हैं कि महबूब इलाही की वालदा को बताया गया कि तुम्हारे पेट में जो बेटा होने वाला है वो बहुत अजीमुल मर्तबत बच्चा है, हज़ारों लोग उससे अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करेंगे, बेशुमार मखलूक़ खुदा फ़ायदा हासिल करेगी, साहिब विलायत होगा, मुक़ाम इलिया पर फायज़ होगा, इसकी वजह से सारा जहान जो है रोशन व मुनव्वर होगा। ये तमाम चीज़ें और बशारतें आपकी वालदा माजदा हज़रत सैयदा बीबी ज़ुलैखा
रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रहमतुल्लाह ताला अलैहा को जो है बताई गईं, और उसके बाद अब इख्तियार तुम्हारे हाथ में है। क्या हुआ कि महबूब इलाही के वालिद बीमार हो गए, हज़रत अहमद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह बीमार थे सख्त तरीन। तो अब ये बशारत दी गई, उसके बाद कहा गया अब इख्तियार तुम्हारे हाथ में है, अगर तुम चाहो तो अपने शौहर की सेहतियाबी के लिए दुआ करो या अपने बच्चे को इख्तियार करो। अगर दुआ करोगी शौहर के लिए तो बच्चा नहीं रहेगा, अगर बच्चे के लिए दुआ करोगी तो शौहर का इंतकाल हो जाएगा। अब ये इख्तियार दिया गया। अब क्योंकि वो जानती थी निज़ामुद्दीन औलिया से एक कसीर खलक़ खुदा को फ़ायदा पहुँचने वाला है और बेशुमार मखलूक जो है आपकी फ्यूज़ो बरकात से मुस्तफीद होने वाली है, तो उन्होंने इन तमाम चीज़ों को देखते हुए अवाम की भलाई के पेश नज़र क्या किया कि आपने अपने शौहर की सेहतियाबी के लिए दुआ नहीं की, बच्चे को इख्तियार किया, निज़ामुद्दीन औलिया को जो है इख्तियार किया और सेहतियाबी के लिए दुआ करना छोड़ दिया। उस सैयदा ने उसी वक्त मुनाजात की बीबी ज़ुलैखा ने, क्या कहा, ऐ खुदावंदा चूँकि इस बेटे की सआदत के दर्जात तूने मुझे दिखा दिए हैं, तेरे जलाल की कसम के मैं तेरी बारगाह से इसी फ़र्जंद को चाहती हूँ, यही बच्चा जो है अता हो। जब दिन निकला तो खिदमत शेख यानि निज़ामुद्दीन औलिया के वालिद बुज़ुर्गवार रहमत हक से जा मिले, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, हज़रत का इंतकाल हो गया सैयद अहमद बदायूनी रहमतुल्लाह अलैह का। और चंद रोज़ के बाद वक्त और मसूद साथ में यानि माह सफ़र का आखिरी चारशुंबा था, जब हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया ने अपनी तशरीफ़ आवरी से इस दुनिया को मुशर्रफ़ फरमाया, आपकी विलादत बासआदत माह सफ़र के आखिरी चारशुंबे को हुई। जब इस पर चंद बरस बीत गए तो क़ुरान नाजरा पढ़ने के लिए बाद आप इल्मे शरीयत की तहसील में मशगूल हो गए। पहले आपने क़ुरान पढ़ा नाजरा, फिर उसके बाद फ़िक़ा की तरफ, उलूम शरीयत की तरफ आप मुतवज्जो हुए और उस ज़माने में सहरा की तरफ भी चले जाते, यहाँ तक कि एक रात हज़रत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा कि हुजूर ने अपने सीना मुबारक शेख के सीने से लगाया और फरमाया इस सीने से फ़ख्र की बू आती है। कुछ दिनों बाद हज़रत रिसालत मआब को ख्वाब में देखा तो फरमाते हैं सलाम अलैका या मलिकुल फ़ुक़रा वल मसाकीन, ए फ़कीरों और मिस्किनों के बादशाह तुम पर सलाम हो। तो ये खिताब जनाब रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह से आपको अता हुआ मलिकुल फ़ुक़रा वल मसाकीन, सरकार ने इन्हीं अल्फाज के साथ आप पर सलाम भेजा। इसीलिए जहां आपके अलखाबात लिखे जाते हैं महबूब इलाही के, वहां इस लफ्ज़ को भी इस्तेमाल किया जाता है कि मलिकुल फ़ुक़रा वल मसाकीन। बाज़ की किताबत की गलतियों से किताब में क्या है फ़लकुल फ़ुक़रा हो गया है, फ़लक आसमान को कहते हैं और जो है ये मलिकुल फ़ुक़रा बादशाह, तो फ़लकुल फ़ुक़रा नहीं है बल्कि मलिकुल फ़ुक़रा वल मसाकीन यानि मसाकीन और फ़ुक़रा के बादशाह। अब लोगों ने उसका तर्जुमा उसी तरह कर दिया कि फ़कीरों और मिस्किनों के लिए आसमान, लफ्ज़ी एतबार से माना तो अच्छे ही हैं, बात बेहतर है, लेकिन सही लफ्ज़ जो है यहाँ पर हमें इस किताब में यही नज़र आता है कि मलिकुल फ़ुक़रा वल मसाकीन यानि फ़कीरों और मिस्किनों के बादशाह तुम पर सलाम हो। अब उसके बाद एक हिकायत बयान फरमाई, पहली हिकायत है महबूब इलाही के बचपन के मुतालिक के हज़रत ख्वाजा अबू बकर जो मुसल्ला बरदार थे निज़ामुद्दीन औलिया के, वो बयान करते हैं कि बदायूं में एक परदेसी का इंतकाल हो गया, कोई शख्स आकर बदायूं में रह गया था, परदेसी जिसे कहते हैं दूसरे मुल्क से आने वाला इलाके से आने वाला, इंतकाल हो गया, उसकी लोगों ने तजीफ़ व तकफ़ीन की, कफन दफन किया और उसका जनाजा लेकर उसी मस्जिद में आए जिस मस्जिद में निज़ामुद्दीन औलिया तालीम हासिल करते। आने के बाद उनके उस्ताद से कहा गया कि नमाज जनाजा पढ़ाएं, तो उस्ताद ने क्या किया, कहा कि बाबा मोहम्मद जाओ और आप इसकी नमाज जनाजा पढ़ाओ। तो हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया, अभी तक ये लखब नहीं मिला था आपको निज़ामुद्दीन का, बाबा मोहम्मद ही कहते थे, सैयद मोहम्मद आपका नाम था, सैयद मोहम्मद बदायूनी भी जो आपको कहा जाता है। तो आप गए और जाने के बाद जो है आपने जो है नमाज जनाजा पढ़ाई और वापस आए, दुआ वगैरह करने के बाद रात हुई
तो उस परदेसी को किसी ने ख्वाब में देखा, मरहूम को किसी ने ख्वाब में देखा कि जन्नत में जो है घोड़ों पर सवार जा रहा है, बुराक पर सवार होकर। तो कहा कि तुम्हें यह मर्तबा कैसे मिला? तो शख्स ने कहा कि उस शख्स की बरकत से जिसने मेरा नमाज जनाजा पढ़ाया, अल्लाह ने मुझे और जितने नमाज जनाजा में थे सबकी मगफरत कर दी। तो ये बचपने में बुजुर्गी के आसार हैं कि महबूब इलाही अभी तालिब इल्मी का दौर है, बदायून में है। आपने जिस शख्स की नमाज जनाजा पढ़ाई तो अल्लाह ताला ने आपकी वसीले से उस मैयत की भी मगफरत फरमा दी और जितने जमात में शामिल लोग थे नमाज जनाजा में उन सब की मगफरत हो गई। इसीलिए जहाँ पर बुजुर्गान दीन की जो है इंतकाल वगैरह होता है वहाँ पर शिरकत इसलिए करते हैं लोग के अगर कोई एक नेक आदमी भी अल्लाह वाला भी दुआ के लिए हाथ उठाए या दुआ कर दे तो जितने शामिल होते हैं अल्लाह ताला सबकी मगफरत कर देता है। तो इसमें शामिल होना चाहिए, जहाँ उलमा मशायख सादात वगैरह के जनाजे वगैरह होते हैं तो ज़रूर उसमें जाने की कोशिश करनी चाहिए। जब दिन निकल आया तो ख्वाब देखने वाले ने आपके उस्ताद के सामने ये ख्वाब बयान किया तो आपके उस्ताद ने कहा, बाबा मोहम्मद कल की सआदत से हम महरूम रह गए, यानी वो शामिल नहीं हुए उसमें। इन्होंने निज़ामुद्दीन औलिया ही को भेजा दिया था नमाज जनाजा पढ़ाने के लिए, तो कहते हैं कि हम तो महरूम रह गए, यानी हम भी अगर शामिल होते तो हमारा भी जो है उन बख्शे हुए लोगों में जो है ऐलान होता। फिर उसके बाद दूसरी हिकायत बयान की इन्होंने कि जब हज़रत ने एक दिन क्या किया, अपनी वालदा की ख़दम बोसी की, महबूब इलाही ने माँ के ख़दमों पर सर रखा और कहा कि जितना इल्म हो सकता था मैंने बदायून में हासिल कर लिया है, अब मज़ीद मुझे पढ़ना है, इल्म हासिल करना है तो मुझे दिल्ली जाना चाहिए, मैं दिल्ली जाता हूँ, इजाज़त दीजिए। अब आपकी वालदा ने कहा कि अगर तुम दिल्ली चले जाओगे तो मैं यहाँ पर अकेली हो जाऊँगी, कोई रहेगा नहीं वहाँ पर, लिहाजा क्या करते हैं, चलो हम सुबह दिल्ली चले जाते हैं। तो आपकी बहन, आपकी वालिदा और आप ये बदायून छोड़कर जो है दिल्ली आ गए और दिल्ली में जो है आपने जो है इल्म की तहसील की और मोतबर और मुस्तनद उलमा से आप इल्म दीन हासिल करते रहे और सीखने के मुकाम से निकलकर सिखाने के दर्जे पर पहुँच गए, यानि उस दौर के आलिम बन गए, सिखाने की काबिलियत, लोगों को बताने की काबिलियत आपके अंदर आई और उसी ज़माने में आपको हुसूल हक़ और तलब शायख़ का जज्बा पैदा हुआ कि किसी पीर कामिल से मुरीद होना चाहिए। और एक हिकायत बयान की गई है, ये जो हज़रत का जो लक़ब है महबूब इलाही का निज़ामुद्दीन, नाम सैयद मोहम्मद है, लक़ब जो है निज़ामुद्दीन, और ये इतना मशहूर हुआ कि जो है आज पूरी दुनिया आपको उसी लक़ब से पुकारती है, यहाँ तक कि उस बस्ती का नाम भी बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन, वहाँ के रेलवे स्टेशन का नाम भी हज़रत निज़ामुद्दीन, बल्कि यहाँ से हमारे पास से तो हैदराबाद से जो ट्रेन भी जाती है वो भी हज़रत निज़ामुद्दीन, तो उसका नाम भी जो हज़रत निज़ामुद्दीन। तो इस लिहाज से जो है हज़रत का जो लक़ब है उसके बारे में इसी किताब में वजाहत जो है मिलती है। हज़रत ख्वाजा ख़वामुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक शख्स दरवाज़े पर आया और आवाज़ दी, मौलाना निज़ामुद्दीन, मौलाना निज़ामुद्दीन, ये कहकर चला गया। हज़रत महबूब इलाही गए बाहर, देखा कोई नहीं था, वापस अंदर आ गए। फिर थोड़ी देर गुजरी, फिर आवाज़ आई, मौलाना निज़ामुद्दीन, मौलाना निज़ामुद्दीन, ये फिर गए, देखा वहाँ कोई मौजूद नहीं था, हैरान हो गए। फिर तीसरी मरतबा भी ऐसे ही मामला हुआ, कोई पुकार रहा है और चले जा रहा है, यानी जो आवाज़ जो देने वाला था वो दिखाई नहीं दे रहा था, सिर्फ आवाज़ आ रही थी। तो आपने क्या किया कि जो है सोचे कि आखिर ये माजरा क्या है, हत्ता के दूसरे दिन घर से बाहर निकले, सुबह हुई घर से बाहर निकले और किसी मज़ार की ज़्यारत करने की नीयत से चले, किसी बारगाह में हाज़िरी के लिए मज़ार की नीयत से जो है महबूब इलाही चले। तो रास्ते में जो आदमी भी मिलता आपको इसी नाम के साथ, इसी लक़ब के साथ, निज़ामुद्दीन के साथ आपको सलाम करता, जो कोई मिलता वही कही कहता अस्सलाम अलैका निज़ामुद्दीन, अस्सलाम अलैका निज़ामुद्दीन। तो ये मिन जानिब अल्लाह था, आप समझ लिया कि लक़ब अल्लाह की तरफ से है और फिर मखलूक में आप इसी लक़ब से मशहूर हो गए, तमाम लोग आज तक भी जो है इसी लक़ब से आपको जो है पुकारते हैं, आवाज़ देते हैं निज़ामुद्दीन के नाम से रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। फिर क्या हुआ कि एक दिन आपकी वालदा की खिदमत में आप आए और कहा कि मैं अजोधन जाना चाहता हूँ, जहाँ बाबा हुज़ूर गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह रहा करते थे, मुझे इजाज़त दीजिए।
वालदा ने इजाज़त दी और फरमाया तुम्हें खुदा के सुपुर्द किया, हवाले किया। खिदमत शेख उनसे रुख्सत होकर रवाना हुए और बाबा हुजूर की खिदमत में पहुँचे और पहली ही मजलिस में बाबा हुजूर ने आपके साथ ऐसा मामला किया कि आप फरेफ्ता हो गए और इरादा कर लिया कि मैं हज़रत शेख के खिदमतगारों में शामिल हो जाऊँगा, मुरीदों में दाखिल हो जाऊँगा। बाबा हुजूर गंजे शकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने एक चारपाई और रात को पहनने के लिए लिबास जमात खाने में भेजा, जो जमात खाना होता, खानखा जिसे कहते हैं, थोड़ा फ़र्क होता था खानखा और जमात खाने में। उस ज़माने में खानखा उसे कहते थे जिसमें छोटे छोटे हुजरे बने होते, एक एक आदमी को रहने के लिए, इबादत करने के लिए वो हुजरा दिया जाता, उसके ऊपर उस ज़माने में खानखा का इतलाक़ होता। बरखिलाफ़ उसके एक बहुत बड़ा कमरा होता जिसमें तमाम मुरीदीन अहले सिलसिला बैठते, उसी में वाज़ो बयान, मजलिस सीमा और ज़िक्र की मंजालिस होती, उसे जमात खाना कहा जाता। तो उस ज़माने में चिश्तिया सिलसिले में जमात खानों का रिवाज था, यानी बड़े हॉल बने होते और एक ही बड़े हॉल में जो है तमाम जो है मुरीदीन अहले सिलसिला बैठकर जो है ज़िक्र अस्कार जो है किया करते। तो हज़रत बाबा हुजूर का भी जो है जमात खाना था, बहुत बड़ा हॉल था जिसमें तमाम रहने वाले मुरीदीन वगैरह रहा करते। तो आप क्योंकि मुसाफिर थे, गए हुए थे, बाबा हुजूर ने क्या किया, क्योंकि बहुत बड़े आलिम दीन भी थे, उसका लिहाज करते हुए कहा ये चारपाई दे दो इन्हों कि नीचे नहीं सो जाएंगे, चारपाई पर ही सुला दो, और रात में पहनने के लिए कपड़े भी दे दिए। और दूसरी रिवायतों में जो आता है कि वो चारपाई पर आपको सोने के लिए कहा गया तो आपने देखा कि बड़े बड़े लोग, मिरतुल असरार में रिवायत लिखी हुई है कि नीचे सो रहे हैं जमात खाने में, आपको शर्म महसूस हुई, हया महसूस हुई कि ये लोग सालों साल से यहाँ पर हज़रत शेख की खिदमत में हैं, बाबा हुजूर की, और ये लोग जो है नीचे सो रहे हैं और मैं कैसे ऊपर सोऊँ चारपाई पर। तो आपने कहा कि मैं चारपाई पर नहीं सोता, नीचे सो जाऊँगा। हज़रत बदर इसहाक़ रहमतुल्लाह अलैह जो बाबा फरीद के दामाद थे और मुंतज़िम थे, खानखा के वहाँ के नाज़िम थे, उन्होंने कहा कि यहाँ तुम्हारी नहीं चलेगी, बाबा हुजूर ने जो कहा है उसी के ऊपर अमल करना पड़ेगा। तो बाबा हुजूर गंजे शकर ने चारपाई पे सोने का हुक्म दिया, चारपाई पर सो जाओ। तब हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया को एक बात सूझी, आपने क्या किया, चारपाई को उठाकर उल्टा कर दिया, उल्टा करके ज़मीन पर बिछा दिया चारपाई को, और उसी चारपाई पर आप आराम फरमाते हैं। कि उसके बाद दूसरा दिन होता है, हज़रत की खिदमत में हाजिर होते हैं और अपना सर मुड़वाते हैं, बैत करते हैं और खिरखा मुबारका आपको जो है दिया जाता है। और उस वक्त हज़रत बाबा हुजूर गंजे शकर ने फरमाया आज हमने एक ऐसा पौधा लगाया है जिसके साए में दुनिया वाले आराम पाएंगे। सुभान अल्लाह, ये हज़रत के अल्फाज जो थे आपके हक़ में ये सच साबित हुए। और ये हाल था जब ग़ियासपुर तशरीफ़ लाए आप, दूर दराज से लोग दुख दर्द गम लिए आपकी बारगाह में आते और अपनी बिपताएँ अपनी कहानियाँ सुनाते और आप उन्हें तसल्ली देते, उनके लिए दुआएँ करते तो उनके दुख दर्द गम दूर हो जाते। ऐसे मालूम पड़ता कि किसी थके हुए मुसाफिर को ठंडे दरख्त के नीचे साए में सोने के लिए अगर जगह मिल जाए तो कितना जो है आराम और राहत से रहेगा। तो आपने फरमाया कि हमने कैसा पौधा लगाया है जिसके साए में दुनिया वाले आराम पाएंगे। फिर एक वक्त फरमाया बाबा हुजूर गंजे शकर ने, निज़ामुद्दीन हमने खुदा से ये चाहा है कि जो कुछ तुम खुदा से मांगो वो तुम्हें मिलेगा। ये भी दुआ थी आपके शेख की कि तुम जो खुदा से मांगोगे अल्लाह ताला तुम्हें अता करे। फिर एक और वक्त में हज़रत बाबा हुजूर गंजे शकर ने आपके मुतालिक फरमाया, निज़ाम अल्लाह तुम्हें आसूदा रखे, खुशहाल रखे। एक वक्त यूँ फरमाया, निज़ाम तुम्हें दुनिया और दीन तो दे दी गई है, कबूलियत अभी बाकी रह गई है, हमने दुनिया भी दे दी है तुम्हें और दीन की भी नेमतें दे दी हैं, दोनों नेमतें जो है दे दी हैं, लेकिन कबूलियत अभी बाकी है। चंद रोज़ गुजरे, फिर फरमाया बाबा फरीद गंजे शकर ने, निज़ाम तुम्हें कबूलियत भी बख्शी दी गई, यानी तुम मकबूल भी होगे लोगों में, बे इंतहा कबूलियत तुम्हें मिलेगी, दुनिया की भी दौलत है दीन की भी दौलत है, ये होने के साथ साथ मकबूलियत नहीं मिलती लोगों को, दौलत तो मिल जाती है, इज्जत तो मिल जाती है, इल्म भी मिल जाता है, बड़े बड़े आलिम भी हो जाते हैं, मकबूल खलायक़ नहीं होते, मर्जाए खलायक़ नहीं होते, लेकिन महबूब इलाही को दुनिया की दौलत भी अता की गई, दीन की दौलत भी अता की गई और इन दोनों के ऊपर मकबूलियत आमा आपको हासिल हुई। आज भी लोगों के दिलों में बेपनाह आपकी मोहब्बत के जज्बात हैं, जो जाते हैं वहाँ देखते हैं कि उनकी बारगाह में अगर ख़दम भी रखता है तो कैसा भी संगदिल आदमी हो वो भी जो है आँखें उसकी नम होती हुई नज़र आती हैं। फिर उसके बाद फरमाया, मौलाना निज़ामुद्दीन हमने तुम्हें खुदा तक पहुंचा दिया
और साहेब सज्जादा बना दिया, यानी अपना जानशीन बना दिया, सज्जादा नशीन बना दिया है हमने तुम्हें, हमारे जानशीन हो रूहानी तौर पर, और पूरा मुल्क हिंदुस्तान तुम्हें दे दिया, यानी इसकी रूहानी विलायत जो मुमलिकत थी ख्वाजगान चिश्त की विलायत में जो हिंदुस्तान है, इस पर तमाम औलिया अल्लाह का इत्तेफाक है कि हिंदुस्तान की रूहानी जो सल्तनत है वो सिलसिले चिश्तिया के औलिया अल्लाह के हिस्से में है। हुजूर ख्वाजा दो जहां मोइनुद्दीन चिश्ती गरीब नवाज को ऐसी विलायत मिली, आपके शेख ने दुआ की थी आपके लिए कि मौला मोइनुद्दीन ने सफ़र व हज़र में मेरी बे इंतहा खिदमत की है, 20 साल वो अपने शेख की खिदमत में रहे, जब आपने दुआ की हतीम काबा में बैठ कर परनाले के नीचे बैठ कर जो दुआ की आपके लिए कि कहा कि ऐसी इसे विलायत दी जाए कि मोइनुद्दीन से पहले किसी को ऐसी विलायत ना मिले, मोइनुद्दीन के बाद भी किसी को ऐसी विलायत ना मिले, तो आपके शेख की दुआ आपके हक़ में कबूल हुई और मुमलिकत अजम की पूरी रूहानी सल्तनत के आप जो है वाली बनाए गए और उसके सुल्तान बनाए गए। हुजूर गरीब नवाज के बाद ये विलायत का जो ताज है वो हज़रत ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रज़ी अल्लाह तआला उनके सर पर रखा गया और आप चिश्तिया सिलसिले के सुल्तान दुवम बने। बाज़ हज़रात बाज़ रिवायतें ऐसी हैं जो ये कहते हैं कि 120 दिन पहले ही गरीब नवाज से बख्तियार काकी का विसाल हुआ था, तो उस लिहाज से बाबा फरीद ही गरीब नवाज के जानशीन बनाए गए। इस किताब में भी जो है मुतरजिम ने ऐसे ही जो है अपना इजहार ख्याल किया है, लेकिन बाज़ जगह सराहत कर दी गई है कि वो खुतुबुद्दीन जिनके विसाल के बारे में कहा गया वो बख्तियार काकी नहीं थे, दूसरे थे जिनका विसाल हुजूर गरीब नवाज की ज़िंदगी में हुआ था। हज़रत ख्वाजा खुतबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह ताला अलैह से जब मुलाकात करके आप अजमेर जाते हैं, अजमेर जाने के बाद जो है फिर दोबारा बख्तियार काकी अजमेर गए, जिसका तस्करा दलीलुल आरिफीन के आखिरी मजलिस में जो हमें मिलता है अजमेर की जामा मस्जिद में, यानी ढाई दिन के झोपड़े में जो है हुजूर गरीब नवाज बैठे हुए थे और तमाम लोग वहाँ पर मौजूद थे। उस वक्त हुजूर गरीब नवाज ने अपने ख़ास जितने चीज़ें थीं हुजूर पाक सल्लम से जो पहुँची थी, अमामे मुबारक और पैराहन मुसल्ला असा ये तमाम चीज़ें जो तबरुकात थे ख्वाजगान चिश्त के, वो तमाम हुजूर गरीब नवाज ने अपने दस्ते मुबारक से बख्तियार काकी को इनायत फरमाए थे। तो बख्तियार काकी उन तमाम तबरुकात को लेकर दहली वापस आए और दहली वापस आने के बाद हुजूर बख्तियार काकी के मलफूजात में और आपकी हालात में भी ये जो है चीज़ मिलती है कि जब आपका विसाल मुबारक का वक्त आया 14 रबी अव्वल 12 रबी अव्वल को मजलिस समा थी, मिलादुन्नबी के सिलसिले में जो है हज़रत शेख अली संजरी के घर में जो है समा की महफिल थी जिसमें हज़रत खुतबुद्दीन बख्तियार काकी तशरीफ़ ले गए थे। बख्तियार काकी को उसी मजलिस में 12 रबी अव्वल की मजलिस में वज़्द की कैफियत तारी हुई, तो 12-13 दो दिन वज़्द में रहे, 14 के दिन जो है हज़रत बख्तियार काकी को जब होश आया तो बख्तियार काकी के तमाम मुरीदीन मौजूद थे। बाबा फरीद उस वक्त मौजूद नहीं थे, आप फांसी आजोदन में थे। वहाँ पर एक बुज़ुर्ग थे, उनका नाम भी किताबों में है, उनको ये ख्वाहिश पैदा हुई कि ये जो तबरुकात हैं जो गरीब नवाज से बख्तियार काकी को मिले हैं वो मुझे अनायत कर दें तो हज़रत बड़ी मेहरबानी होगी। ये उनके दिल में ख्याल आया, तब बख्तियार काकी ने आँखें खोली बिस्तर मुबारक पर और इरशाद फरमाया कि मेरा खिरखा मुसल्ला और जितनी चीज़ें मुझे गरीब नवाज से मिली हैं ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से, ये तमाम के तमाम शेख फरीद को देना, वही इसका हकदार है। वो तीसरे दिन पहुंचेगा यहाँ पर और ये मेरा खिरखा वगैरह उसी के लिए है। तभी से मालूम यह होता है कि हज़रत बख्तियार काकी का विसाल गरीब नवाज के विसाल के बाद ही हुआ, आपसे पहले नहीं हुआ, वरना ये रिवायत ना होती कि आप बिस्तर मर्ग पर हैं, आखिरी वक्त पे हैं और आप वसीयत कर रहे हैं कि ये मेरी तमाम चीज़ें जो है शेख फरीद को देना। तो बाबा फरीद गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह वहाँ से निकले अजोदन से, आपके आने तक 3 दिन हो गए थे, फातिहा सयोम में आप शरीक हुए, तो जाहिर बात है कि जो है अगर हुजूर गरीब नवाज की हीन हयात ही अगर खुतबुद्दीन बख्तियार काकी का विसाल होता तो ये मामला ना होता कि आप वहाँ से आकर जो है आप जो है बाबा फरीद जो है बख्तियार काकी की मज़ार मुबारक पर हाज़िरी देते, फिर वहाँ पर खिरखा मुबारक ज़ेब तन किया जाता, इसकी नौबत ही नहीं आती क्योंकि वो खिरखा जो है पहुँचे ही नहीं होता। तो पहुंचा खिरखा बख्तियार काकी को, बख्तियार काकी से पहुंचा हज़रत बाबा हुजूर गंजे शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह को, तीसरे दिन तशरीफ़ लाए आप, तब आपकी वो अमानत हवाले की गई और कहा गया कि आप ही सज्जादे हैं शेख के,
आप ही जानशीन हैं शेख के, इस तरह जो है ये एक तवील बहस हो जाएगी। अलगर्ज हज़रत बाबा हुजूर गंज शकर रहमतुल्लाह ताला अलैह ने जो है आपको अपना सज्जादा नशीन बनाया, यानी पूरी मुमलिकत हिंदुस्तान अजम की जो विलायत थी उसके आप सुल्तान बने रूहानी तौर पर, और आप ही के तसरुफ़ में ये पूरी मुमलिकत जो है मिली। तो इस तरह चिश्तिया सिलसिले की रूहानी हुकूमत दयार हिंद पर थी, उस ज़िमन में मैंने चीज़ें आपके सामने रखी। साहिब सज्जादा बनाया और पूरा मुल्क हिंदुस्तान तुम्हें दिया, जाओ जहाँ ले लो ऐ जहांगीर। बाजी बात जहांगीर आलम भी है, हज़रत ने फरमाया दूसरे लफ्ज़ ऐ जहांगीर आलम, तो यहाँ पर फरमाया कि ये सब तुम्हारे हवाले है, हमारे बाद तुम ही जो है हमारे नायब और जानशीन हो, ये तमाम रूहानी मुमलिकत सल्तनत जो है विलायत जिसे कहते हैं ये सब तुम्हारे लिए। जह बख्शिश और जह बख्शिश करने वाला क्या है, बख्शिश और क्या अता और कैसा अता करने वाला है, जिसने मुरीद को एक ही नज़र में दो जहाँ की मुरादों तक पहुँचा दिया। सुभान अल्लाह। इसके बाद शेखुल इस्लाम बाबा फरीद गंजे शकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने विदा किया, ये दिल्ली में आकर एक गोशे में मशगूल हो गए, इबादत में लग गए। चंद रोज़ के बाद आपकी वालिदा माजिदा बीबी ज़ुलैखा का विसाल हुआ, अब तन्हा रह गए, अकेले थे, वालिदा का इंतकाल हो गया और कोई इलाका बाकी ना रहा, तो मुकम्मल तौर पर याद हक़ में मशगूल हो गया, मुकम्मल तौर पर इबादत में लग गए। हज़रत को वालिदा के इंतकाल होने के बाद जो है आप बेफिक्र हो गए, तमाम मुकम्मल तौर पर जो है कोई ज़िम्मेदारी नहीं थी आपको, आप इबादत में लग गए और मुजाहदे और रियासत की राह तय करने में सख्तियाँ झेलते रहे, चुनाचे तीन तीन चार चार वक्त के फाखे हो जाते और ये सिर्फ पानी से रोज़ा इफ्तार किया करते, हमेशा रोज़े से रहते, रोज़ा हमेशा रहता और तीन तीन चार चार दिन ऐसा होता कि सिर्फ पानी पर इफ्तार करना पड़ता, खाने के लिए कोई चीज़ नहीं होती। ज़ाहिर बात है जब कोई ज़रिए माशी ना हो, कारोबार ही ना हो, तो खाने के लिए कोई चीज़ आएगी नहीं, जबकि इब्तदाई दौर था, मुरीदीन वगैरह भी उस वक्त थे नहीं ऐसे कि जो खिदमत करें आपके साथ रहें, तो ये उस दौर की बात है। एक बार मुसलसल तीन दिन तक महबूब इलाही को इफ्तार का सामान ना आया, किसी शख्स के घर में नियाज थी, उसने अपने दोस्तों और आशना लोगों को बुलाया, जब सब जमा हो गए तो मेज़बान ने एक आवाज़ सुनी कि हमारे निज़ाम को बुलाओ, दावत थी किसी शख्स के पास, तमाम लोग आए हुए थे, तो जो दावत करने वाला था उसे आवाज़ आई हमारे निज़ाम को बुलाओ, तो उसने क्या किया, अपने बेटे को भिजाया, कहा कि देखो कोई निज़ाम नाम का दावत में शख्स है क्या, उसने आवाज़ दी कोई निज़ाम नाम का है, तो जितने थे वो जमा हो गए, तीसरी मरतबा भी ऐसी हुआ, चौथी मरतबा भी ऐसी हुआ, तमाम आने के बाद फिर भी आवाज़ आती थी कि हमारे निज़ाम को बुलाओ, ये बुलाते जाते ढूंढ जाते लोगों को, निज़ाम नाम के जितने लोग हैं बुलाते जाते, लेकिन फिर आवाज़ आती हमारे निज़ाम को बुलाओ। तीन दफ़ा ऐसा हुआ, कई लोग निज़ाम नाम के जमा हो गए लेकिन फिर भी आवाज़ आई कि हमारे निज़ाम को बुलाओ, तब ये परेशान हो गए, कहा कि निज़ाम लखब किसका है आखिर, कौन है जिनको बुलाने के लिए कहा जा रहा है, तो एक बुज़ुर्ग उस महफिल में थे, उन्होंने कहा कि फ़लाँ सराय में फ़लाँ इलाके में एक दरवेश है जो इबादत में लगा रहता है, मैं समझता हूँ कि उसी का लखब निज़ाम होगा, वही छूट गया है दावत में, वो नहीं आया, वो अपनी इबादत खाने में लगा हुआ है, उसी का नाम निज़ाम होगा, लिहाजा नियाज का वक्त निकला जा रहा है, अब जाकर बुला कर लाएंगे तो देर होगी, क्या करो नियाज ही को जो है लेकर चले जाओ, खाना जो बना हुआ है और ले जाकर वहाँ पर पहुँचा दो और मुआज़रत करो उनसे और माफ़ी मांगो। तो क्या किया उस मेज़बान ने, फ़ौरन जो है नियाज का खाना जो था वो तैयार किया और एक समझदार आदमी को जगह का एड्रेस देकर भिजाया गया कि फ़लाँ मुकाम पर एक शख्स बैठा हुआ है इबादत में, उसे खाना ले जाकर देना। वो शख्स गया, उस वक्त क्या हो रहा था कि बारिश हो रही थी और बारिश के पानी से जो है हज़रत जो है अपने कपड़े धो रहे थे, कोई धोने वाला नहीं था महबूब इलाही के पास, वो ख़ुद अपने लिबास को धो रहे थे बारिश के पानी से। वो आदमी गया, आपने उसे अंदर बुलाया, उस शख्स ने सामने खाना रखा और मेज़बान की जानिब से माजरत की, फिर वापस पलट कर आया, कहा कि माजरत चाहते हैं, आपको बुलाए नहीं हैं लेकिन आपके पास ये भिजा दिया गया है, वो भिजा कर वापस आ गया। इसके बाद एक दिन शेख की खातिर मुबारक में गुज़रा कि अगर मशगूली के लिए कहीं दरिया के किनारे कोई गोशा मिल जाए तो अच्छा हो। एक दिन वक्त अच्छा था, आप मुनाजात कर रहे थे, दुआ कर रहे थे और कह रहे थे ऐ अल्लाह मैं चाहता हूँ कि इस शहर से चला जाऊँ, मगर मैं अपनी पसंद की कोई जगह नहीं चाहता, जहाँ तेरी मर्ज़ी हो वहाँ रहूँगा। शहर में से निकलना चाहते थे आप दूरदराज मुकाम पे, कहा कि जहाँ तू चाहता है मौला वहाँ जाना चाहता हूँ। उसी दौरान आपको आवाज़ आई गियासपुर, हुक्म हुआ गियासपुर,
शेख ने फरमाया, मैंने कभी गयासपुर नहीं देखा और ये भी नहीं जानता गयासपुर कहाँ है। जब आवाज़ सुनी तो एक दोस्त के पास गया, मुझे बताया गया कि वो गयासपुर में है। अब हजरत एक मिलने के वास्ते कहते, उसका निशापुरी लखब था उस दोस्त का, वो निशापुरी के पास गए मिलने के लिए। तो जब उसके घर पे गए, वहाँ मालूम पड़ा कि वो जो है निशापुरी जो लखब का दोस्त है, तो वो जो है गया हुआ है गयासपुर। तब आपने गयासपुर का पता लगाया और समझ गए कि ये वही गयासपुर है, और वहाँ आप ढूंढते हुए निकले। उस वक्त वो एक गुमनाम जगह थी, थोड़ी आबादी थी, छोटा सा गांव था, थोड़ी आबादी थी, कोई जानता नहीं था गयासपुर को। लेकिन जब हजरत गए और वहाँ सुकूनत इख्तियार की, यहाँ तक के कहबात किलो खिड़की में आकर रहने लगा, उस ज़माने में यहाँ खलख का हुजूम हो गया महबूब इलाही के जाने के बाद। जहाँ आज हुमायूं का मकबरा है, उसी मकबरे के बाजू में जो है हजरत की खानखा है जमुना के किनारे, वहाँ पर जो है आपने सुकूनत इख्तियार की। और यहाँ तक कि हुजूम बढ़ा, बड़े बड़े उमरा, बड़े बड़े रईस, बड़े बड़े दौलतमंद सब आते जाते, हर किस्म के लोग आते। मैंने अपने दिल में कहा, इस जगह से भी चले जाना चाहिए, यहाँ से भी निकलना चाहिए। इसी ख्याल में था कि एक बुज़ुर्ग मेरे शनासा थे, उनकी शहर में वफात हो गई, इंतकाल हो गया। मैं अपने दिल में पक्का इरादा कर लिया कि कल उनका सुवम होगा, यानी फातिहा से यौम होगी, ज़ियारत के लिए जाऊँगा, फिर वहीं शहर में रहने लगूँगा। ये इरादा पुख्ता कर लिया। उसी दिन असर की नमाज के वक्त एक खूबरू मगर दुबला पतला जवान आया, अल्लाह जाने मर्दाने गैब में से था या कौन था। गर्ज जब वो आया तो पहली बात उसने मुझसे यही कही, क्या कहा, आरोज के मी आरोज के माह शुदी नमी दानस्ती, क्या जिस दिन तुम चांद बने थे ये नहीं जानते थे कि उंगलियां उठेंगी लोगों की, लोग जो है तुम्हारी तरफ आएंगे। तो वो वाकया हुआ, खलंदर था वो, उसने कहा कि मुझे लाकर जो है खाना दो। आपने कहा कि खाना पक रहा है, उसने कहा उसी तरह लेकर आओ। कपड़ा नहीं था तो आपने क्या किया, अपनी आस्तीन से वो हांडी उठाई खाने की, जिसमें दाल वगैरह चावल वगैरह थे, वो लाकर जो है उसी तरह उसके सामने रख दिया। तो उस खलंदर ने क्या किया, उसी गर्म हांडी में अपना हाथ डाला, लेकर जो है खाना शुरू कर दिया। पूरा खाने के बाद उसने क्या किया, वो जो हांडी थी उस हांडी को जो है फोड़ दिया उसने, और कहा कि आज से फ़िक्र फाका सब बर्खास्त, तुम्हारा ख़त्म आज से, ये मुफलिसी वगैरह जो है हांडी में पका के इतना इतना ये करना है सब बर्खास्त। वो हांडी फूट गई, उसके बाद जो है हज़रत शेख को इतनी फतूहत आनी शुरू हुई, ऐसे नजराने आते कि आपके पास जो है कई ऊँटों पर बावर्ची खाने का कचरा फेंका जाता। कह देंगे 17-18 ऊँट थे जो सिर्फ कचरा फेंकने के लिए मुकर्रर थे, जो पकाने के बाद पकवान का कचरा बच जाता उसको फेंका करते। फिर उसके बाद आपने वहीं रहा, वहीं पर आपने ख़याम फरमाया। इसके बाद ये बात कही कि अव्वल तो किसी को मशहूर नहीं होना चाहिए। हाँ, अब मशहूर हो गए थे ये महबूब इलाही, वो कह रहा है कि पहले तो मशहूर नहीं होना चाहिए, और जब मशहूर हो गए तो चाहिए कि ऐसे रहो जो कल क़्यामत के दिन हुजूर के सामने शर्मिंदा ना होना पड़े। फिर ये बात कही कि ये ख़ुद कौन सी हिम्मत और क्या हौसला है कि खल्क से गोशा गिर होकर हक़ से मशगूल हो जाएं। ये कोई हिम्मत की बात नहीं कि लोगों को छोड़कर तुम चले जाओ और किसी जंगल में बैठो या गोशा नशीन हो जाओ। महबूब इलाही ने फरमाया कि जब उसने ये बातें ख़त्म की तो जो है थोड़ा सा खाना लेकर आया, मगर उसने नहीं खाया। मैंने उसी वक्त नियत की इसी जगह रहूँगा। जब ये नियत दिल में कर ली तो उसने थोड़ा सा खाना खा लिया। जब तक आपकी नियत थी जाने की उसने खाना नहीं खाया था। जब आपने सोच लिया ठीक है मैं यहीं पर रहूँगा, तो वो रोशन ज़मीर था, उसने समझ गया, और उसके बाद जो उसने खाना खा लिया। फिर उसको उसने आदमी को किसी ने नहीं देखा उसके बाद कि वो कहाँ चला गया। खिदमत शेख ने जब ये जान लिया कि इशारा हक़ ताला की तरफ से है, तो फिर गयासपुर ही में मुस्तकिल सुकूनत इख्तियार कर ली। आपने वहीं पर ख़याम फरमाया, लोगों का हुजूम रहने लगा। उलमा, फ़ुखरा, मशायख, अहले सुलूक, सलातीन, उमरा, मुलूक और उनके सिवा भी बहुत से हज़रत शेख की बंदगी से वाबस्ता हुए, और मशरिक़ से मगरिब तक सब खिदमत शेख की बुज़ुर्गी का इकरार करने लगे, और पूरी अकीदत से उनके आस्ताने पर अपने सर झुकाने लगे। तो ये अल्लाह ने मकबूल तौर फरमाई, मशरिक़ से लेकर मगरिब तक जो है आपकी शोहरत हुई, आपकी विलायत को अल्लाह ताला ने ऐसा जो है चौदहवीं रात के चांद की तरह, सुन्नहार के सूरज की तरह रोशन हो मुनव्वर फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह अला रब्बिल आलमीन। ये थी
पहली बाब इसका पहली मजलिस इंशाअल्लाह ताला। दूसरे बाब में जो है उलमा और आइम्मा जो शहर के थे उनका आना और मुरीद होना, इसके बारे में गुफ्तगू होगी। इलाही ताबोवत खुर्शीद व माही चराग़ चिश्तियाँ रा रोशनाई अगर गीती सरासर बादगीरत चराग़ चिश्तियाँ हरगिज़ नमीरत। वसल्लल्लाहु अलैहि खैर खल्क़िही सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहाबिही अजमईन।